मित्रों से मेरा निवेदन है, मेरे चैनल का नाम है प्रोग्रेसिव इंडिया जर्नी। मैंने इस चैनल को इसलिए बनाया, 75 साल हो गए देश को आज़ाद हुए। 75 सालों में देश ने क्या प्रगति की, कहीं ना कहीं समस्याएं बरकरार हैं। आजकल के जो चैनल हैं, न्यूज़ चैनल, कहीं ना कहीं समस्या है कि पैसे के लिए बिक जा रहे हैं, मैनेज हो जा रहे हैं। उन समस्याओं को सोशल मीडिया के माध्यम से, इसमें कोई बाध्यता नहीं होती। अगर हम किसी चैनल को कोई न्यूज़ देते हैं तो या तो उनको पैसा चाहिए, या तो कहीं ना कहीं उनके सामने कोई ना कोई समस्या होती है, वो दिखा नहीं पाते। मैंने सोचा क्यों ना आपकी आवाज़ को उठाने के लिए एक चैनल यूट्यूब पे बनाया जाए, आपकी आवाज़ को बुलंद किया जाए। लेकिन जब तक आप लोग मेरा सहयोग नहीं करेंगे, मेरा साथ नहीं देंगे, मैं आपकी आवाज़ को उठा नहीं पाऊँगा। सहयोग का मतलब है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, तभी मैं आपकी आवाज़ को उठा पाऊँगा। मित्रों, मेरा प्रयास आपकी आवाज़ को बुलंद करना है और आपका जो कर्तव्य है आप करेंगे, तभी मैं आपको आवाज़ उठा पाऊँगा। दर्शकों को धन्यवाद।